दोस्तों, रोज़ एक पौधा कार्यक्रम में आज अपन हुरहुर का पौधा का देखेंगे। अपन इसका वाइल्ड मस्टर्ड का नाम से भी कहते हैं। ये हुरहुर का पौधा है। ये घर का आसपास सभी जगह मिल जाता है। बारिश का मौसम में ज़्यादा तरफ से दिखता है। ये देख लीजिए, इसका हुरहुर का पौधा का ये फूल है, बिल्कुल येलो कलर का फूल रहा देखा। इसके अलावा इसका पत्ती देख लीजिए। इसका पत्ती का क्या है, इसमें क्या पत्ती क्या है, 5 लीव्स रहता है। इसमें 5 पत्ती रहता है। इसमें एक सेंटर वाला बड़ा रहता है, बाकी इधर साइड साइड में छोटा रहता है। इसके अलावा ये आप घर पे राई देखा होगा, राई का ये सेम राई जैसे रहता है। ये वाइल्ड मस्टर्ड का नाम से कहते हैं। ये सूखने के बाद बिल्कुल राई का बीज जैसे रहेगा इसका। बिल्कुल इसका आसान से पहचानने के लिए ये 5 पत्ती देख लीजिए। इसका स्मेल करके भी देख लीजिए, थोड़ा तेज रहता है इसमें। इसका स्मेल अच्छा स्मेल रहता है। ये है हुरहुर का पौधा। इसका ये फूल येलो कलर का फूल है। इसका ये मस्टर्ड सीड्स है, वाइल्ड मस्टर्ड सीड्स। इसका पत्तियों, इसका बीज, ये सब इसका मेडिसिनल बेनिफिट ज़्यादा है सभी में। इसके बारे में अपन देखेंगे। इसका पत्ती, ये बीज, सब इसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टीज इसमें ज़्यादा है। ये पत्तियों को पीस के 10 ml का रस निकाल के उसके साथ थोड़ा सा हल्दी डाल के, उसका गाय का दूध थोड़ा गर्म करके उससे मिला के उसका पीने से इसमें आपका सर्दी खांसी ठीक हो जाता है। सर्दी खांसी के कारण सर भारीपन हो जाता है, साइनसिटी ठीक होता है, सर भारीपन ठीक हो जाता है इसमें। इसके अलावा ये पत्तियों का रस निकाल के 20 ml तक इसका पत्तियों का रस निकाल के मट्ठा डाल के थोड़ा सा नमक डाल के उसका पीने से आपका डिसेंट्री, लूज मोशन ठीक हो जाता है। इसके अलावा इसमें अपन पेट के अंदर से अनवांटेड कीटाणु रहता है, वो कीटाणु सब बाहर निकल जाता है इसमें। इसका पत्तियों को वो 10 पत्ती लेके उसके साथ थोड़ा सा अदरक डाल के, थोड़ा सा पिपली डाल के, 1-2 पिपली डाल के, थोड़ा सा काली मिर्च डाल के, पानी डाल के उबाल के पीने से वायरस बुखार ठीक हो जाता है, सर्दी खांसी ठीक हो जाता है। इसके अलावा ये पत्तियों को अच्छा से पीस के पानी में डाल के उबाल के उसका भाप लेने से बिल्कुल आपका सर का भारीपन ठीक हो जाता है। पूरा आपका सांस लेने में तकलीफ दूर हो जाता है इसमें। इसका पत्तियों को पीस के थोड़ा सा नारियल का तेल डाल के थोड़ा धीमी आग में इसका उबाल के छान के रख के अपन का उसका कान में दर्द देता है, कान दर्द देने टाइम में 1 आध बूंद उसके कान के अंदर डालने से कान दर्द ठीक हो जाता है। इसका बीज को सुखा के राई जैसा हो जाता है, छोटा छोटा। उसका सूखा हुआ बीज को आग में जला के उसका धुआं का अंदर लेने से दिमाग का नस अच्छा चलता है। कोई दिमागी हालत ठीक नहीं रहता है, उन लोगों का रेगुलर लेने से उनका जल्दी ठीक होने का चांस ज़्यादा रहता है। ये हुरहुर का पत्तियों का पीस के थोड़ा अजवाइन डाल के, थोड़ा नारियल तेल डाल के उसका धीमी आग में उसका पका के थोड़ा सा छान के रख के अपन सर दर्द के लिए लगाने से सर दर्द, ऊपर का सर दर्द से ठीक हो जाता है। कहीं सूजन, कहीं दर्द, हड्डी में दर्द, उसी में लगाने से वो ठीक हो जाता है। एक कढ़ाई में थोड़ा सा गाय का घी डाल के ये हुरहुर का पत्तियों का थोड़ा बहुत मुट्ठी पर डाल के धीमी आग में पका के उसमें थोड़ा सा काली मिर्च, थोड़ा जीरा, थोड़ा सेंधा नमक डाल के पीस के एक चटनी जैसे बना के चावल के साथ, रोटी के साथ खाने से गैस प्रॉब्लम ठीक होता है। पेट में कीटाणु सब बाहर निकल जाता है। इसके अलावा लेडीज़ का हैवी ब्लीडिंग ठीक हो जाता है।